तो देखिए ये एक गाड़ी है, स्मार्ट ब्रेक मारने में आवाज़ करती है। देखिए बस अब ये इसका 19 नंबर नट खोल रहा हूँ। देखिए दोस्तों ये कितना डस्ट इस पे है, और इस पे देखिए कितना डस्ट है। और यहाँ पलटो भैया, देखिए दोस्तों कितनी डस्ट है। और ये देखिए ब्रेक्स इसके बदलने वाले हो गए हैं, तो ये बदलते हैं, देखते हैं बदलते हैं। ये इसके ओरिजिनल ब्रेक्स लगा रहा हूँ मैं, ठीक है, रेडी। ये देखिए ब्रेक्स फिट हो गए इसके। अब आप ड्रम में फिट कर देंगे, आवाज़ ख़त्म हो जाएगी इसकी। बोल्ट, पटिया बोल्ट टाइट हो गया है। ये इसका 19 नंबर नट टाइट